वर्तमान प्राय सबु एरिया रे ठंडा पड़िबा धीरे धीरे आरंभ हो गलानी। एई विंटर सीजन लगी जदि आपण अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन रे सफर करूछंती अर्थात आपणकर आखिरु नाकरु कन्स्टेंटली पानी बोही चलीची एवं आपणको कन्स्टेंटली छिंक लगी रहिची एहा सहित बेले बेले जदि लो ग्रेड टेम्परेचर आसुची एमितिका कंडीशन ठीक करिबा पई होमियोपैथिक रो आर्सेनिक यूज करि परिबे। आर्सेनिक 30 पावर रे दिन को 2 to 3 टाइम्स नियंतु देखिबे जर संग को नाकरु आखिरु जो पानी बहुची ताहा धीरे धीरे ठीक हो जाई थाए। जे कोनोसी वायरल डिजीज होता ना कहीं कि यह समस्त वायरल डिजीज को ठीक करि थाए एवं आपन को कोल्ड कफ रु कंप्लीट रिलीफ दे थाए।